Good morning, children. The rainy season. During the rainy season, we see creatures like snail, frog, earthworm, slug. On the rainy day, we use an umbrella. We also use rain cap, raincoat, and gumboot. Good morning, children. Today I will teach you subject GK, topic rainy season. रेनी सीजन मीन्स बरसात का मौसम। जब बारिश होती है तो हम क्या क्या यूज करते हैं? अम्ब्रेला, गमबूट, रेनकोट, है ना, रेन कैप यूज करते हैं। और कौन सा एनिमल है, कौन सा वाटर में रहता है वो बताएंगे कोई? फ्रॉग। फ्रॉग क्या करता है? टर टर करता है ना। बारिश के मौसम में खूब आवाज़ आती है, उसका साउंड कैसे आता है? और कौन से और भी होते हैं बहुत से एनिमल? स्नेल, स्लग, अर्थवॉर्म, लंबे लंबे होते हैं ना, ज़मीन में रेंगते हैं, अर्थ के ऊपर रेंगते हैं वो। और चारों तरफ हमें क्या दिखता है? वाटर, पानी पानी दिखता है ना जब रेन होती है। तो हम कुछ यहाँ पर लिखते हैं वर्ड्स रेनी सीजन के। तो देखिए, RAINCOAT, रेनकोट। RAINCAP, रेन कैप। UMBRELLA, umbrella। GUMBOOTS, gumboots। WATER, water। FROG, frog। SNAIL, snail। SLUG, slug। EARTHWORM, earthworm। Yes, children, repeat with me. Topic rainy season: raincoat, rain cap, umbrella, gumboots, water, frog, snail, slug, earthworm। This is your homework. आपको नीट एंड क्लीन वर्क करना है। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।